गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल फॉर्मल लर्निंग विद दीपिका। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। सो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम, लेट्स स्टार्ट अ न्यू वीडियो ऑन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ऑन फ्लो फ्लूट चैप्टर। सो गाइस, आप लोग क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिएगा। मैंने आंसर सारे बता रखे हैं, लेकिन आप खुद से ट्राई कीजिएगा वीडियो को पॉज करके, और फिर देखिएगा आपके कितने आंसर्स राइट निकलते हैं। So let's solve the multiple choice question on flow fluid chapter. So the first question is, the dash is a crucial parameter utilized to predict the flow pattern in pipe. So the options are Planck's number, Reynolds number, Kraft's number and Sherwood number. So the answer is D, that is a Reynolds number. तो जो flow pattern रहता है आपका pipe में, वो Reynolds number से predict होता है। अगर आपका Reynolds number less than 2000 है तो जो फ्लो रहेगा वो लमिनार रहेगा, और अगर ग्रेटर देन 4000 है तो जो फ्लो पैटर्न रहेगा वो टर्बुलेंट रहेगा, और अगर 2000 से 4000 के बीच में अगर वो लाई करता है तो फ्लो जो रहता है आपका वो लमिनार भी हो सकता है, टर्बुलेंट भी हो सकता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इन द रेनॉल्ड्स नंबर इज बिलो 2000 द फ्लो टेंड्स टू बी, तो ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ इसका आंसर। सो द ऑप्शंस आर टर्बुलेंट, लमिनार, ट्रांजिशनल या कॉन्वेक्स डिक्टेड। सो The answer is B, that is lamina. Now, the next question is, if the Reynolds number is below 2000, the flow tends to be, so the answer is laminar. Next question, in addition to a small amount of dash, to H2O may actually reduce the friction compared to H2O alone. So the options are plump, lignin, फाइबर, पॉलीमर। तो इसका आंसर होगा दैट इज सी, फाइबर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट इज द नेम ऑफ द इक्वेशन, हियर यू कैन मेंशन द नेम ऑफ द इक्वेशन। सो क्यू इक्वल्स टू पाई डेल पी आर इज टू पावर 4 अपॉन 8 लेवल। सो द ऑप्शंस आर डस इक्वेशन, पाउलीज इक्वेशन, रेनॉल्ड्स इक्वेशन या शेरवुड लॉ। सो द ऑप्शन इज डी, दैट इज पाउलीज लॉ। Next question is, what is the name of the equation? So H equals to FeL upon 2dG. So options are Dahl's equation, Bergerus law, Reynolds equation or Sherwood law. So the answer is A, that is the Dahl's equation. Now next is, what does UD stands for in this equation, that is the Reynolds number equation, DUD P upon the U. So A option is initial velocity, B option is final velocity, C option is bulk velocity, D option is breaking velocity. So the answer is C, that is the bulk velocity. UD denotes to the bulk velocity. Next question is, the fluid flow in which the fluid particle in one layer do not mix with the fluid particles in the other layer is called as, option A, laminar flow, turbulent flow, layer flow and none of the above. So the answer is A, that is the laminar flow. लेमिनार फ्लो में जो होता है, अगर पार्टिकल्स आप एक लेयर में यूज करें तो दूसरे लेयर में मिक्स नहीं होंगे। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जनरली ऑल द फ्लूइड पार्टिकल इन फ्लोइंग टू फ्लूइड, ऑप्शंस आर फ्लो एट द कांस्टेंट वेलोसिटी, बी फ्लो एट रेडियस वेलोसिटी, सी फ्लो एट वेलोसिटी एज हाई एज पॉसिबल या नॉन ऑफ दिस। सो द आंसर इज डी, दैट इज द फ्लो एट रेडियस वेलोसिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, विस्कोसिटी ऑफ द फ्लूइड कैन बी डिफाइंड एज, ऑप्शन ए चेंज इन द डेंसिटी ऑफ द फ्लूइड, पर यूनिट टेंपरेचर, फ्लो रेजिस्टेंस ऑफ द फ्लूइड, फ्लो वेलोसिटी चेंज या नॉन ऑफ द अबाउ। सो द आंसर इज डी, दैट इज द फ्लो रेजिस्टेंस ऑफ द फ्लूइड। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हिच ऑफ द फ्लोइंग फ्लूइड कैन बी कंसीडर्ड एज अ आइडियल फ्लूइड। सो ऑप्शन आर विस्कस फ्लूइड, नॉन विस्कस फ्लूइड, टेंपरेचर फ्लूइड या ऑल ऑफ द अबाउ। सो द ऑप्शन इज डी, दैट इज द नॉन विस्कस फ्लूइड इज कॉल्ड एज द आइडियल फ्लूइड। Next question is, Bernoulli's equation generally applied when the flow is, option A rotational, option B turbulent, C unsteady, all of the above. So the answer is D, that is all of the above. Next question is, steel line and equipotential lines in a flow fluid, A are parallel to each other, B are identical to each other, C are perpendicular to each other, or B intersect at acute angle. So the option is C, are perpendicular to each other. Relative density of mercury is, option A 1, B 9.8, C 13.6, D 1000. So the density is C, that is 13.6. Next question is, the unit of pressure 1 bar is, option A
ऑप्शन ए 1 पास्कल, ऑप्शन बी 1 किलो पास्कल, ऑप्शन सी 100 किलो पास्कल, ऑप्शन डी 1000 किलो पास्कल। सो आंसर इज सी, दैट इज 100 किलो पास्कल। नेक्स्ट क्वेश्चन इज रेनॉल्ड्स के लिए सिग्निफाइड रेशियो ऑफ ऑप्शन ए ग्रेविटी फोर्सेस टू विस्कोस फोर्सेस, बी इनर्शियल फोर्सेस टू विस्कोस फोर्सेस, सी इनर्शियल फोर्सेस टू ग्रेविटी फोर्सेस, डी मोमेंटम फोर्सेस टू इनर्शियल फोर्सेस। सो द आंसर इज डी, दैट इज द इनर्शियल फोर्सेस टू द विस्कोस फोर्सेस। नेक्स्ट क्वेश्चन इज एनीमोमीटर इज यूज्ड टू मेजर ए वेलोसिटी, बी प्रेशर, सी विस्कोसिटी, डी डेंसिटी। सो द आंसर इज ए, दैट इज वेलोसिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हिच फ्लूइड डज नॉट एक्सपीरियंस शेयरिंग स्ट्रेस ड्यूरिंग द फ्लो। सो ए ऑप्शन इज सिडोप्लास्टिक, बी डाइलेटेंट, सी न्यूट्रोनियम एंड डी इनलेसिड। सो द ऑप्शन इज डी, दैट इज इनलेसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन इज स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशनशिप ऑफ न्यूट्रोनियम फ्लूइड्स, पैराबोलिक, हाइपरबोलिक, लीनियर या इनवर्स टाइप। सो द आंसर इज सी, दैट इज लीनियर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज इन द लेयर ऑफ द फ्लूइड हैव फ्रिक्शनल फोर्सेस बिटवीन देम, देन इट इज नोन एज ए विस्कस, बी नॉन विस्कस, सी इनकंप्रेसिबल, डी नोन एएमडी। सो द आंसर इज ए, दैट इज विस्कस। That's all for today. Thank you for watching. I hope you are liking my videos. If you like my videos, then subscribe to my channel and share my videos as much as you can with your friends and family members. Stay safe and healthy. Bye bye. Take care.